कतर मीडिया कॉरपोरेशन का उर्दू रेडियो कतर चैरिटी के ताबून से पेश करता है माह रमदान का स्पेशल प्रोग्राम। अगर अल्लाह तुझे किसी मुसीबत में डाले तो खुद उसके सिवा कोई नहीं है जो उस मुसीबत को टाल दे, और अगर वो तेरे हक में किसी भलाई का इरादा करे तो उसके फजल को फेरने वाला भी कोई नहीं है। सूरह यूनुस आयत नंबर 107। अल्लाह से कुर्बत के लिए खास है रमजान, हर साहिब ईमान की मीरास है रमजान। रमजान क्विज, तरतीब पेशकश सफर रहमान। रमजान क्विज, रमजान क्विज। بسم اللہ الرحمن الرحیم، پروگرام رمضان کوئز کے 19th حلقے کے ساتھ ہم دو ساتھی حاضر خدمت ہیں، ڈاکٹر فوزیہ شفیق اور سیف الرحمن۔ سامعین، آج کی دعا کا انتخاب ایک حدیث سے کیا گیا ہے، یقیناً یہ دعا آپ نے اس سے قبل سننی ہوگی، لیکن اس کے کچھ ایسے پہلو ہیں جنہیں نمایاں کرنا بہت ضروری ہے۔ اس دعا کے بارے میں عام طور پر مشہور یہ ہے کہ جو آدمی روزانہ صبح کے وقت 3 اور مغرب کے وقت یا شام کے وقت 3 یہ دعا پڑھ لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو اتنا دے گا کہ اس کو راضی کر دے گا۔ یہ روایت کافی مشہور ہے، لیکن اس دعا کے بارے میں کیا کبھی آپ نے یہ سنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ جب مؤذن اذان دے رہا ہو اور وہ کہے اشہد ان لا الہ الا اللہ، اسی طرح اشہد ان محمد رسول اللہ، تو تم اس وقت یہ دعا پڑھا کرو؟ کیا یہ کبھی آپ نے سنا ہے؟ ذرا سن لیجئے، اس پہ عمل کر لیجئے۔ صحیح حدیث ہے، وہ جو راضی کر دینے والی روایت ہے وہ ضعیف ہے، لیکن جو صحیح حدیث ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ جب مؤذن اذان دے رہا ہو اور آپ کہیں کہ جب وہ کہے اشہد ان لا الہ الا اللہ، تو اس وقت آپ کہیں رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا۔ جب وہ کہے اشہد ان محمد رسول اللہ، تو اس وقت یہ آپ کہیں رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا۔ یہ اس روایت کے یا اس حدیث کے راوی ہیں حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور یہ صحیح حدیث ہے، اس میں کوئی کمزوری نہیں ہے۔ اللہ کے رسول نے اس کا اجر کیا فرمایا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اجر اس کے یہ فرمایا ہے کہ جو آدمی اذان کے وقت تشہد یعنی شہادت سن کے یہ کلمات ادا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ کتنا بڑا اجر ہے ان محدود سے کلمات میں۔ پھر یہ حدیث بھی صحیح ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص نے ایمان کا مزہ چکھ لیا جس نے کہا کہ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا۔ وہاں پر نبیہ کی بات ہے، یہاں پر رسولہ کہا گیا ہے، وَبِمُحَمَّدٍ رسولہ۔ ایک خادم رسول تھے، ان کا نام بتایا جاتا ہے کہ المنیذر، جس طرح منذر ہوتا ہے تو منذر کی تصغیر منیذر، ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم تھے، اور ان سے یہ روایت بیان کی جاتی ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ جو آدمی صبح و شام یہ کہتا ہے کہ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا، تو اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن اتنا دے گا، اتنا کچھ عطا کر دے گا کہ وہ راضی ہو جائے گا۔ یہ جو روایت ہے
اس میں ایک راوی کمزور ہے جس کی بنا پر یہ حدیث ضعیف شمار ہوتی ہے۔ تو جو صحیح حدیث ہے ہم اس پر عمل کریں، اور صحیح مسلم کی حدیث ایک روایت ہے جس کے راوی ہیں حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ، وہ فرماتے ہیں کہ جس نے یہ کہا کہ رضیت باللہ ربن وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا، اس کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ تو اب ہمارے سامنے جو صحیح حدیث ہے یا صحیح احادیث ہے، ایک ہے، ایک میں فرمایا گیا کہ اس کے لیے مغفرت کر دی گئی یا اس کی مغفرت کر دی گئی، اور دوسری ہے کہ اس کے لیے جنت واجب ہو گئی، اور تیسری یہ کہ اس نے ایمان کا مزہ چکھ لیا۔ یہ تینوں روایتیں صحیح ہیں، لیکن وہ جو راضی کر دینے والی روایت بیان کی جاتی ہے وہ ضعیف ہے۔ دعا میں، یا یہ کہ جب اذان ہو رہی ہو تو اس وقت کس وقت یہ دعا مانگی جائے، کیا اس وقت اشہد ان لا الہ الا اللہ کہا جائے یا اشہد ان محمد رسول اللہ کہا جائے، یا بس اس کی جگہ پہ یہ دعا پڑھی جائے، دونوں بھی پڑھی جا سکتی ہیں۔ تجربے میں یہ آیا ہے کہ مؤذن جب اذان دے رہا ہوتا ہے تو جب وہ کہتا ہے کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، جیسے ہی وہ اس کا جملہ ختم ہو تو آپ اشہد ان لا الہ الا اللہ کہہ کے رضیت باللہ رب و بالاسلام دینا و بمحمد النبی پڑھ سکتے ہیں، بہت آسانی سے پڑھ سکتے ہیں۔ دونوں ساتھ پڑھ لیجئے، انشاءاللہ اللہ تعالی ہمیں وہ اجر عطا فرمائے جو ان تینوں صحیح احادیث میں درج ہے۔ رضیت باللہ ربن کے معنی کیا ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا کہ رضیت باللہ ربن، کہ میں اس بات کا قائل ہو چکا ہوں، مجھے اس بات کا یقین ہو گیا ہے، ہر فرد جو یہ کلمات ادا کر رہا ہوگا وہ یہ کہے گا کہ میں قانع ہوں، میں راضی ہوں، میں مجھے یقین ہے کہ یہ بات بالکل صحیح ہے کہ میرا اللہ ہی اس کائنات کا خالق ہے، وہی اس کا مالک ہے، وہی اس کی اصلاح کرنے والا ہے، وہی اس کی پرورش کرنے والا ہے، وہی تمام کے تمام امور کو چلانے والا ہے اور ان کا مدبر ہے، اور میں اس خدا پر، اس کے خدا کی وجود پر، اس اللہ کی وجود پر میں راضی ہو گیا، میں اللہ سے راضی ہو گیا، اور تمنا ہے، خواہش ہے کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے۔ اس انداز میں جب یہ، یا اس مفہوم کو ذہن میں رکھتے ہوئے دعا مانگی جائے تو امید ہے کہ زیادہ اثر ہوگا۔ پھر محمد الرسول، بالکل وہی بات کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ میں راضی ہو گیا کہ وہ اللہ کے رسول ہیں، اور جو فرد بھی، جو لوگ بھی اللہ کو، اس اللہ کے رسول کو اللہ کا رسول نہیں مانتے ہیں، میں ان سے بری ذمہ ہوں، میں ان سے ان کا انکاری ہوں، میں ان کو نہیں مانتا، میں تو صرف اس بات کو مانتا ہوں کہ اللہ نے ہمیں جو رسول دیا ہے وہ صرف اور صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور دین کے حوالے سے بے شمار ادیان، بے شمار نظریات، بے شمار عقائد پائے جاتے ہیں دنیا میں، ان میں میں جس بات پر راضی ہوا، میں جس بات پر یقین رکھتا ہوں، میں جس بات پر عمل کرنے کی کوشش کرتا ہوں، کہنے والا یہ اپنے دل میں رکھے کہ میں دین اسلام ہی کو دین مانتا ہوں، اس کے علاوہ جتنے بھی ادیان ہیں، جتنے بھی مذاہب ہیں، جتنے بھی طریقے ہیں، جتنے بھی عقیدے ہیں، وہ سب کے سب گمراہ ہیں، وہ شیطانی راستے ہیں، وہ کسی اور طرف لے کے جائیں گے، جنت کی طرف وہ نہیں لے جا سکتے۔ اب آتے ہیں سامعین 19ویں پارے کی طرف۔ 19ویں پارے میں، اس کا آغاز تو 18ویں پارے میں ہو گیا تھا سورہ الفرقان کا، اور الفرقان میں اللہ تعالیٰ نے جہنم والوں کو، ان لوگوں کو جن کا ٹھکانہ دوزخ ہے، جو دوزخ میں جانے والے ہیں، ان کے حوالے سے ایک بڑا خوفناک قسم کا منظر پیش کیا ہے، جسے آیت پڑھتے ہوئے ہی انسان چونک جاتا ہے یا گھبرا جاتا ہے کہ کیا بنے گا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ ان لوگوں کو جب جہنم میں ڈالا جائے گا تو ایسا نہیں کہ کوئی بہت بڑا دروازہ ہے اس میں سے پھینک دیا جائے گا، اللہ نے فرمایا کہ ان کو ایک بہت ہی تنگ جگہ سے اس دوزخ میں، اس جہنم میں، اس بھڑکتی ہوئی آگ میں دھکیل لیا جائے گا۔
इससे क्या होगा? उनकी तकलीफ, उनकी परेशानी, उनके दुख, उनकी अजियत में इजाफा होगा और जहन्नम का जहन्नम की तकलीफ और जहन्नम के अजियत वो क्या कम है कि उनको लिए उनको उसमें दाखिल करने के लिए भी इंतहाई तंग जगह के जिसमें उनको धकेल के अंदर दाखिल किया जाएगा, जैसे कि बहुत ही छोटा सा सुराख हो और उसमें कोई लकड़ी और ठोक ठोक के अंदर फंसाई जाए और डाली जाए, या तन्नूर है तो उसमें लकड़ियां डाली जाए और उसके भी मुंह बहुत तंग कर दिया जाए, तो अहले जहन्नम को, जहन्नम वालों को इस तरह जहन्नम में धकेला जाएगा। अल्लाह ताला हमें महफूज रखे, अल्लाह ताला हमें उस जहन्नम से, जहन्नम की आग से और इस तरह ठोसे जाने से और इस तरह के तमाम अजाबों से अल्लाह हमें महफूज रखे। फिर सामीन, इस आयत में ये भी फरमाया, एक लफ्ज इस्तेमाल किया अल्लाह तबारक ताला ने के मुकर्रनीन, जब वो दोजख में डाले जाएंगे वो लोग, अल्लाह उनसे हमें बचा के रखे, हमें उनका हमारा शुमार उन लोगों में ना हो, बार बार ये बात दिल में आती है। इस मुकर्रनीन या इस लफ्ज के दो मफहूम बयान किए गए हैं। एक मफहूम उसका यह है कि उनके हाथ और पांव बंधे हुए होंगे और उनके हाथ पांव बांध के उनको जहन्नम में डाला जाएगा, और दूसरा इसका मफहूम यह है कि वो शैतानों के साथ जकड़े जाएंगे, जिस तरह शैतान जकड़े जाते हैं सलासिल में, जंजीरों में। आजकल माह रमजान में भी जो बड़े शयातीन हैं वो जंजीरों में जकड़ दिए गए हैं, तो शयातीन जो जहन्नम में डाले जाएंगे, जो जिन जहन्नम में डाले जाएंगे, उनको भी बांधा जाएगा और उनके साथ उन तमाम इंसानों को भी बांध के जहन्नम में डाला जाएगा या फेंका जाएगा या धकेला जाएगा। एक तो ये इसका मफहूम है, और दूसरा ये कि वो जो जहन्नम में डाले जाएंगे वो उनको इतनी तंगी होगी, इतनी जहन्नम उनके लिए इतनी, उनको जिस तरह किसी को अपनी गिरफ्त में लेके भेज के रख देगी, उसको भेज जाना भी वो इसके मुकर्रनीन में उसमें ये लफ्ज़ या ये मफहूम शामिल है कि वो उन पर इतने जहन्नम इतनी तंग हो जाएगी कि उनको आग की अजियत और बांधे जाने की अजियत के साथ साथ फिर उसकी गिरफ्त, जहन्नम की गिरफ्त जो है वो भी एक बहुत अजियतनाक अमल होगा। इससे ये मफहूम भी निकाला गया है या इसके ये मफहूम भी बयान किया गया है। फिर सामीन, जब उन लोगों को जहन्नम में डाला जा रहा होगा तो उस वक्त वो लोग मौत को पुकारेंगे कि काश हमें मौत आ जाए और हमारी इस अजाब से जान छूट जाए, तो अल्लाह ताला की तरफ से क्या जवाब दिया जाएगा? अल्लाह ताला की तरफ से जवाब ये दिया जाएगा कि अब तुम एक मौत नहीं बल्कि कई मौतें मांगो, लेकिन मौत अब नहीं आएगी, तुम जिंदा ही रहोगे और ये अजाब भुगतते रहोगे। इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया है कि अहले दोजख अपनी मौत को जब पुकार रहे होंगे तो उनसे भी पहले इबलीस को जकड़कर जहन्नम की तरफ धकेला जाएगा, जहन्नम की तरफ ले जाया जाएगा, उसके हाथ पांव जकड़े हुए होंगे और उसकी सारी जुर्रियत यानी उसके जितने चेले चांटे हैं वो सब के सब भी उसके पीछे पीछे बंधे हुए होंगे और वो उसके पीछे चल रहे होंगे, और इबलीस सबसे पहले ये कहेगा कि काश मुझे मौत आ जाए, ए मौत आ जा, मुझे ले जा, मुझे खत्म कर दे। और उसके बाद उसके जो साथी हैं वो भी कहेंगे, उसकी जुर्रियत कहेगी, उसके चेले चांटे कहेंगे कि मौत आ जा, हमें मौत से, हमें इस अजाब से बचा ले। उसके बाद फिर जो जहन्नम में जाने वाले जो इंसान हैं उनका भी यही हाल होगा कि वो भी यही पुकारते रहेंगे और ये भी चीखते चिल्लाते हुए जाएंगे कि काश मौत आ जाए, लेकिन मौत नहीं आएगी बल्कि अजाब होगा, और अजाब भी ऐसा सख्त और इतना लंबा कि उसकी कोई इंतहा नहीं है, कभी वो खत्म नहीं होगा। फिर सामीन, अल्लाह ताला ने जहन्नम का जिक्र फरमाने के बाद जन्नत का जिक्र किया है, और जन्नत का जिक्र करते हुए एक जुमला चौंका देने वाला बयान फरमाया है। आप फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने फरमाया है,
قل اذلك خير ام جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا. یہ تو جہنم کا ذکر آ گیا نا, اب یہ بہتر ہے یا کہ وہ جنت جو کہ ہمیشہ رہے گی اور جس کا وعدہ نیک لوگوں سے, متقی لوگوں سے کیا گیا ہے, وہ عید المتقون, وہ ان کے کاموں کا بدلہ ہے, جو کام وہ کر رہے ہوں گے نیک, ان کاموں کے بدلے میں ان کو جنت عطا کی جائے گی. یہ نہیں کہ جی بس آپ میرا دامن پکڑ لیں اور میرے پیچھے چلیں میں آپ کو جنت میں لے کے جاؤں گا, یا یہ کہ چونکہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروں ہیں, اس کے ماننے والے ہیں, اس لیے جنت تو ہمارے لیے بک ہو چکی ہے, ہماری سیٹیں وہاں بک ہیں. اس طرح کا کوئی تصور قرآن پاک نہیں دے رہا. قرآن پاک یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ فرمایا ہے, جو احکام دیے ہیں, جن چیزوں سے منع کیا ہے ان سے رکتے ہو, احکام پر عمل کرتے ہو, تو تمہارے ان کاموں کے نتیجے میں تمہیں وہ جنت ملے گی, جنت الخلد, جو کہ ہمیشہ رہنے والی ہے, اور وہ مقام تمہیں یسر آئے گا کہ جو تمہارے سفر کا آخری پڑاؤ ہوگا. مصیرہ, مصیر جو انجام کا, جس سے اینڈ ہو جائے, جس پر وہ سفر جو اس کے بعد آ کے پھر آگے راستہ ہے, نہ کوئی منزل ہے نہ کچھ اور, آخری منزل یہی ہے اور وہ ہے جنت. تو اس جنت کے حصول کے لیے اگر ہمیں اس کی تمنا ہے, اس کی خواہش ہے, تو صرف تمنا کافی نہیں ہوگی بلکہ اللہ کے فرمان کے مطابق عمل کرنا ہوگا. جزاء کانت لہم جزاء و مصیرا, کہ وہ خدا ترس پرہیزگاروں سے کیا گیا ہے جو ان کے عمل کی جزا اور ان کے سفر کی آخری منزل ہے. پھر سامعین, ایک دن آئے گا کہ تمام انسان, جتنے بھی انسان ہیں, وہ فرشتوں کو دیکھیں گے, فرشتے ان کی آنکھوں کے سامنے نظر آ جائیں گے, ان کو نظر آ جائیں گے, اور وہ ایسا نہیں کہ قیامت کے دن, قیامت کے بعد, نہیں, بلکہ جیسے ہی زندگی کی مہلت ختم ہوتی ہے, موت کا وقت آ جاتا ہے, تو مرنے والا فرشتوں کو دیکھنا شروع کر دیتا ہے. فرشتے اسے نظر آنے لگتے ہیں, جب اس کی سانس اکھڑ رہی ہوتی ہے, اس سے پہلے ہی اسے فرشتے نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. اور جب کوئی گناہگار, کسی گناہگار کی جان نکال رہی ہوتی ہے, اس کی جانکنی کے وقت ہوتا ہے, تو پھر اس جانکنی کے وقت آگ کے فرشتے اسے نظر آ جاتے ہیں, اور وہ آ کے اسے کہتے ہیں کہ تمہیں ہم جہنم کی بشارت دیتے ہیں, تمہیں ہم جبار کے غصے کی نوید سناتے ہیں. تقول الملائکہ للکافر, اس کی روح سے کہا جا, اپنے اس کی روح سے کہیں گے کہ نکلو باہر اس خبیث جسم سے اے خبیث روح, اور اس خبیث روح کو اس پتا چل جائے گا کہ چونکہ میرا ٹھکانہ جہنم ہے, مجھے جہنم میں لے جایا جائے گا, تو وہ جسم کے اندر مختلف جگہوں پہ چھپنے کی کوشش کرے گی, اور فرشتے اسے کھینچ کر باہر نکالیں گے, اور اتنی تکلیف دہ انداز میں اس کو باہر نکالا جائے گا کہ جس طرح بہت سارے کانٹوں میں سے روئی کو کھینچ کے نکالا جائے, روئی کے بہت سے ذرات, بہت سے اجزاء, جو بہت سے حصے ان کانٹوں میں پھنس جاتے ہیں اور وہ کٹی پھٹی باہر آتی ہے, اس طرح اس مجرم کی یا اس گناہگار کی روح اس کے جسم سے نکالی جائے گی. وَلَوْ تَرَى اِذْ يَتَوَفَّ الَّذِينَ كَفَرُوا الملائکۃ یضربون وجوہہم وادبارہم, کاش تم دیکھ لیتے کہ جب ان کافروں کی موت کا وقت آ جاتا ہے, فرشتے اس کی جان نکال رہے ہوتے ہیں, تو وہ اس وقت ان کی ٹھکائی ہو رہی ہوتی ہے, ان مردوں کی نہیں بلکہ ابھی تو زندہ ہی ہیں, وہ ان کو مارتے ہیں, فرشتے ان کے چہروں پر مارتے ہیں اور ان کے پیٹھوں پر مارتے ہیں, ان کو وہیں یہیں سے ہی ان کا عذاب شروع ہو جاتا ہے. یہ سورہ الانفال کی آیت ہے. پھر سامعین, ظالم انسان اس دن اپنے ہاتھوں کو چبا چبا کر کہے گا
क्या कहेगा? وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا। वो कहेगा कि अपने हाथों को चबाते हुए, काश मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया होता। जो लोग रसूलुल्लाह का साथ नहीं देते उनका ये अंजाम होगा कि उस दिन उन दिनों अपने हाथ चबा रहे होंगे और अफसोस का इजहार कर रहे होंगे, अफसोस के अंदर मरे जा रहे होंगे। और इनकार कर देने वाला कयामत के अपने बुरे दोस्तों को भी याद करेगा कयामत के दिन, और वो कहेगा वही या वही लता, ओ मेरी बर्बादी, ओ मेरी तबाही, लैतनी लम अत्तखिद फलानन खलीला, काश मैंने फला आदमी को अपना दोस्त न बनाया होता, हाय मेरी कमबख्ती, उसने तो मुझे गुमराह कर दिया, मैं उसके बहकावे में आ गया और मैं उस नसीहत से मैंने मुंह मोड़ लिया जो मेरे पास भेजी गई थी या मुझे दी गई थी। ये सारे कलिमात, ये सारे अल्फाज, ये सारे मफाहीम कुरान पाक की सूरह अल फुरकान में मौजूद हैं। फिर इस सूरत में सामीन अल्लाह ताला ने पिछली कौमों के बारे में, साबिका कौमों के मुख्तलिफ हवाले पूरे कुरान में हमें बार बार याद दिलाए जाते हैं, और यहाँ सूरह फुरकान में ये बता दिया गया है कि जितनी भी कौमें गुजरी हैं तमाम कौमों को उनसे पहले आने वाली कौमों के हवाले से हमने याद दिलाया था कि देखो उनकी तरह ना हो जाना, उन्होंने हमारी बात नहीं मानी तो हमने उनको इस तरह के अजाब दे के खत्म कर दिया। हर कौम को यह तंबीह की गई और अब मुसलमानों को भी तंबीह की गई है कुरान पाक में, बल्कि बार बार हर सूरत में ही तकरीबन ये तंबीह की जा रही है कि साबिका कौमों का यह हाल हुआ था, आद का, समूद का, इसी तरह जो दूसरे अंबिया के मुख्तलिफ कौम लूत है या दूसरी अकवाम आई है बनी इसराइल क्या, इन सब के बारे में जब अल्लाह ताला बार बार हमें बताता है तो फिर हमें चौकन्ना होने की जरूरत है, क्या आज की उम्मत इस्लामिया ऐसे गुनाहों की शिकार नहीं हो रही जो ये तबाह और बर्बाद हो जाने वाली कौमें जिनमें मुलव्वस थी कौम लूत। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन वअतूबु इलैह। सामीन, अल्लाह ताला ने यहां पर साबिका कौमों का जिक्र करते हुए एक लफ्ज इस्तेमाल फरमाया है, कुरून। कर्न कहते हैं सदी को, उसकी जमा है कुरून, वैसे सींग भी होता है लेकिन वो सींग किसी और मफहूम में आता है, यहां पर सदी के माने में अल्लाह ताला ने कुरून का जिक्र किया कि सदियां भी ऐसी गुजर गई हैं। कुछ कौमों के अल्लाह ने नाम लिए हैं और कुछ कौमों के बारे में, बल्कि बहुत सी कौमों के बारे में ये लफ्ज़ एक लफ्ज इस्तेमाल फरमा दिया कि सदियां उन पर गुजर गई, उनको ख़त्म कर दिया गया। तो कुरान पाक तारीख की किताब नहीं है, बल्कि जितनी भी अकवाम का जिक्र किया गया है तो वो सिर्फ तंबीह के तौर पर किया जा रहा है कि कुछ कौमों का हम तुमसे जिक्र कर रहे हैं, कुछ अंबिया का हम तुम्हें बता रहे हैं। अंबिया आए हैं और उन्होंने हर एक ने अपनी अपनी कौम को समझाया है, और जो लोग समझ गए उनकी इतबा करने लगे वो अहले जन्नत में से हैं, और जो कौमें उनकी बात मानने से इनकार कर गईं उनको दुनिया में भी तबाह कर दिया गया और आखिरत में तो उनके लिए सजा है ही। फिर सामीन, सूरह फुरकान में रहमान के बंदों की कुछ सिफात बयान की गई हैं, उनमें से एक सिफत है नर्म चाल। लेकिन उससे पहले एक मैं नुक्ता भूल गया जो मैं पेश करना चाहता हूँ ज़रूर, वो ये है, अल्लाह ताला ये फरमाता है कि अरअयता मन इत्तखज़ इलाहहु हवाहु अफ अंत तकून अलैहि वकीला, कि क्या तुमने उस शख्स को देखा है जिसने अपने नफसानी ख्वाहिश को अपना इलाह या अपना खुदा बना लिया है। ये कौन लोग हो सकते हैं? बेशुमार इंसान हैं जो बस जो जिस तरह जी चाहा कर गुजरते हैं, करने के लिए तगदो करते हैं,
और अपने नफ्स की पैरवी करते हैं, तो अल्लाह ताला ने कहा कि उन्होंने अपने नफ्स को अपना इलाह बना लिया है, खुदा बना लिया है, शिर्क हो गया सीधा सीधा। और अपने नफ्स की पैरवी करने वाला, नफ्स की ख्वाहिशात को पूरा करने वाला ना दुनिया में सुकून रह सकता है ना आखिरत में। आखिरत में तो फिर उसका अंजाम है ही, लेकिन अल्लाह ताला ने इस आयत के जरिए हमें तंबीह फरमाई है कि तुम उन लोगों की तरह ना हो जाना कि तुम अपने नफ्स की ख्वाहिश के दबाव में आ जाओ, उसके चुंगल में आ जाओ, उसकी बात को मानने लगो। अगर तुम अपने नफ्स की मानोगे तो फिर गोया कि तुमने अपने नफ्स को अल्लाह की जगह पे इलाह बना लिया है, खुदा बना लिया है। तो रहमान के बंदों की सिफात के हवाले से ये एक सिफत ये बयान की गई, बल्कि पहली सिफत ही ये कि वइबादुर्रहमानल्लज़ीन यमशून अलल अर्दि हौना, के अल्लाह के बंदे जमीन पर जब चलते हैं तो उनकी चाल नर्म चाल होती है, और नर्म चाल से मुराद बीमारों की चाल नहीं बल्कि मुअज्जद लोग, मुकर्रम लोग, शरीफ लोग जिस चाल को चलते हैं, जिस चाल को अपनाते हैं वो मुराद है इसकी नर्म चाल। इसको अल्लाह ताला ने नर्म चाल करार दिया है। इसमें एक सकीनत होती है, उनके चलने में आपको एक सकीनत नजर आएगी, एक वकार नजर आएगा, उसमें गुरूर और तकब्बुर और अकड़ का कोई पहलू नहीं होता। न तो वो अकड़ कर चलते हैं और न ही मरियल चाल चलते हैं कि जैसे महीनों के बीमार हो और उनको उनसे चला नहीं जा रहा हो। इन दोनों सूरतों के दरमियान की चाल, सकीनत और वक़ार की चाल, वो मतलूब है। और ये इबादुर्रहमान, रहमान के बंदों की सिफत है, वो इसी चाल को अपनाते हैं, दूसरी चालों को नहीं, उनसे बचकर रहते हैं। उनमें तसन्नो भी नहीं होता, रियाकारी भी नहीं होती कि जी खाम खा अपने ऊपर एक मस्नूई तसव्वुर बनाया हुआ, एक मस्नूई किस्म का मुत्तक्वा अपने चेहरे पर और अपने आदा पर मुसल्लत किया हुआ है कि जी बड़ा नेक आदमी लगता है, इसकी कितना देखे ना आजजी कितनी है इसमें। नहीं, अल्लाह ताला को रियाकारी, अल्लाह ताला को ये दिखावा बिल्कुल पसंद नहीं है। नॉर्मल चाल चलते हुए जिसमें वकार भी हो, जिसमें सकीनत भी हो, जिसमें इत्मीनान भी हो, कभी कभी तेज भी चलना पड़ता है, लेकिन तेज चलते हुए भी उसमें गुरूर और तकब्बुर का कोई शायबा नहीं आता। यह है अंदाज, यह है उसलूब रहमान के बंदों का चलने का। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यहां तक फरमा दिया है कि जब तुम नमाज के लिए मस्जिद की तरफ आ रहे हो तो उस वक्त भी भागम भाग दौड़ दौड़ के ना आओ कि ओ कहीं रकात निकल ना जाए, कहीं ऐसा ना समिल्लाहु लिमन हमदा कह दे और एक रकात निकल जाए। नहीं, ये उसलूब गलत है। जो लोग इस तरीके को अपनाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे मना फरमाया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है? आपने फरमाया है इदा अतैतुमुस्सलात फला तअतूहा व अंतुम तसाउन, जब तुम नमाज के लिए आओ तो इस तरह ना हो कि जैसे तुम बड़ी जफाकशी के साथ भागे चले आ रहे हो, बल्कि अतौहा व अलैकुमुस्सकीना, तुम इस तरह आओ कि तुम पर सकीनत तारी हो। उस तरीके से चलते हुए जब तुम मस्जिद में पहुंच जाओ तो फिर जितनी नमाज तुम्हें मिले जमात के साथ वो पढ़ लो और बाकी तुम मुकम्मल कर लो। वमा फातकुम फअतिम्मु, जो गुजर गई, जो रह गई, उसे तुम मुकम्मल कर लो। और रहमान के बंदों की और भी बहुत सिफात हैं, लेकिन वक्त की कमी के बाद सिर्फ एक सिफत का और जिक्र करेंगे, और बतौर खास इसलिए इसका इंतखाब किया गया कि आजकल की रातें इसी तरह गुजारी जानी चाहिए जिस तरह के रहमान के बंदे गुजारते हैं, पूरा साल ही गुजारते हैं। अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, वल्लदीन यबीतून लिरब्बिहिम सुज्जदं वक़ियामा, कि वो उनकी रातें गुजारते हैं सजदे की हालत में, क़याम की हालत में, वो सजदे में होते हैं, क़याम कर रहे होते हैं, नमाजें पढ़ रहे होते हैं। ये है सिफत रहमान के बंदों की। और रमज़ान के रातों में, और रमज़ान के ख़ास तौर पर अब आखिरी अशरा
शुरू होने वाला है तो उसमें तो हमें हर रात में ये एहतमाम किया जाना चाहिए, करना चाहिए कि पूरी पूरी रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक, आपके तरीके के मुताबिक हम बेदार रहें, जागते रहें और जागते हुए टीवी ना देखें बल्कि अल्लाह की इबादत करें, कुरान पाक की तिलावत करें, नमाज पढ़ें, जिक्र करें, अल्लाह से दुआएं मांगें। यही तो औकात है, यही तो रातें हैं दुआएं मांगने की। अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए और हम उस कामयाबी से सरफराज हो जाएं जिसके हम मुतमन्नी हैं, और यही वो मौका है जिसका हम पूरा साल इंतजार करते रहे और अब वो मौका आ गया है, आखिरी अशरा आ गया है, आ रहा है, कल से शुरू हो जाएगा, तो फिर हमें इसका एहतमाम कर लेना चाहिए। आज की गुफ्तगू बस यहीं पर उसे इख्तिताम देते हैं ताकि आपके साथ सवालात का सिलसिला शुरू किया जा सके और आपसे बातचीत हो सके सवालों की शक्ल में। तो अब इस प्रोग्राम का अगला मरहला शुरू करते हैं। चैरिटी के तावन से पेश किए जाने वाले प्रोग्राम रमजान क्विज का दूसरा हिस्सा शुरू करते हैं और आज की पहली कॉल रिसीव करते हैं। फजल जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उमर शाह मुनव्वर हुसैन जी, आज की दुआ बता दीजिए। रजीतु बिल्लाह रब्बम व बिल इस्लाम दीना व बि मुहम्मदन नबिया व बि मुहम्मदन मुहम्मदन नबिया। जी बहुत शुक्रिया आपका। ओके, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, मेरा नाम सुमैया शकील है। जी क्या नाम है? सुमैया शकील। शकील अहमद। सुमैया शकील अहमद जी, आप बता दीजिए कि आज की दुआ अजान में किस वक्त मांगी जाएगी? हेलो सुमैया, सुमैया कहाँ चली गई? अजान की दुआ अजान में किस वक्त मांगी जाएगी? अजान के बाद तो है। अजान के बाद नहीं सुमैया, नहीं ऐसा तो नहीं होता। अगली कॉल ले लें क्योंकि एक ही चांस होता है, चाहे आप जीके मांग लें चाहे कुरानी आयत का सवाल। ठीक है, बहुत शुक्रिया। ओके, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। रिजवान हबीबुल्ला। रिजवान हबीबुल्ला जी, आप बता दीजिए कि आज की दुआ अजान में किस वक्त मांगी जाएगी? जी आज की दुआ जब मुअज्जिन कहेगा अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह तो उस वक्त। अन्ना नहीं होता भाई, प्लीज प्लीज थोड़ा सा भाई, रिजवान भाई जी, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह कहेंगे या अशहदु अन मुहम्मद रसूलुल्लाह कहेंगे तो उसके बाद हम दुआ पढ़ सकते हैं। मतलब मैं अजान दे रहा हूँ तो आप पढ़ सकते हैं, रज़ीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामी दीनन व बि मुहम्मदिन नबिय्यन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलन भी है और नबियन भी है, दोनों रिवायत आपने बताया सैफ रहमान भाई। जी बहुत शुक्रिया आपका। ये जो अस्सलाम वालेकुम जो रिवायत है उसमें नबिया है जी, ऊपर वाली। जी जी सही, पहले वाली ऊपर वाली जो आपने लिखी होगी पता नहीं जी। अगली कॉल ले लें जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मोहम्मद कमाल, सॉरी मोहम्मद मुस्तफा कमाल। जी मुस्तफा कमाल साहब, आप बता दीजिए रज़ीतु बिल्लाहि रब्ब इसका क्या मानी है? इसका माने है हमसे अल्लाह राजी हो जाए। रज़ीतु बिल्लाहि अल्लाह राजी हो जाए रब्ब, अल्लाह राजी हो गया हूँ, मैं राजी हो गया हूँ रब के लिए, मैं राजी हो गया हूँ कि अल्लाह ही मेरा रब है, इस बात पे मैं राजी हूँ, मुझे किसी और रब की जरूरत नहीं है। ये ठीक है, वो जो ख्वाहिश आपने आपकी जुबान से अदा हुई वो ख्वाहिश होना है, वो ठीक है, वो होनी चाहिए, लेकिन जो अल्फाज हैं उसका मतलब ये है कि मैं राजी हो गया हूँ अल्लाह को अपना रब मानते हुए, मैं अल्लाह ही को अपना रब मानता हूँ। जी बहुत शुक्रिया आपका, अल्लाह हाफिज। आज एक ही कॉल आ रही है एक ही नंबर से। जी
दिस इज अ प्रोग्राम रमजान क्विज और अब अगली कॉल हम रिसीव करेंगे. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. इस रेडियो ऑफ वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू. जी आपका नाम? समीर आलम अब्दुल मन्नान. जी आप बता दीजिए अभी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मायने बता दीजिए. क्या बोले सवाल? मोहम्मद रसूला या मोहम्मद नबिया, इसके माने क्या है? इसके माने है कि यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल है. नहीं, ये सिलसिला पीछे से चला आ रहा है कि रदी तो हर एक यहाँ पर भी मैं राजी हो गया इस बात पर कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैं अपना अल्लाह का रसूल मानता हूँ या उनका नबी मानता हूँ. ठीक है, यानी जो रदीतों का लफ्ज है ना वो तीनों के साथ आएगा, इसके बाद वाले के साथ भी आएगा कि मैं राजी हूँ इस बात पर कि अल्लाह ही मेरा रब है, मैं राजी हूँ इस बात पर कि अल्लाह का रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही अल्लाह के रसूल है और दीन इस दीन इस्लाम के बारे में. जी बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज. अस्सलाम वालेकुम. हेलो. अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. आपका नाम? नूरी मोहम्मद आसिफ सईद. जी आप बता दीजिए बिल इस्लाम दीना के क्या मायनी है? बिल इस्लाम दीना के मायनी? जी यानी कि इसके दीन में होने पर मैं राजी हूँ. जी ठीक. इस्लाम जी एज ए दीन जी मैं उस पर राजी हूँ. राजी हूँ. मेरा इस्लाम के अलावा मेरा कोई दीन नहीं है, कोई और मजहब नहीं है, क्योंकि मजहब थोड़ा सा निचले दर्जे का होता है, दीन टॉप पे है जो कि इंसान की पूरी जिंदगी का इहाता करता है. मजहब पूरी जिंदगी का इहाता नहीं करता. मजहब तो चंद एक इबादत है, चंद एक काम है, उस पर वो कर लिए तो वो. और मुसीबत यह है कि मुसलमानों ने आजकल दीन इस्लाम को दीन मजहब बना रखा है या मजहब इस्लाम बना रखा है. जी जी बहुत शुक्रिया नूरी. अल्लाह हाफिज. अस्सलाम वालेकुम. हेलो रहमतुल्लाह बरकातहू. जी आपका नाम? जी मैं शेख महबूब बादशाह बोल रहा हूँ. जी आप बता दीजिए कि जब वो तंग जगह से धकेले जाएंगे तो इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब यह है कि जहन्नमियों को जो है पहले से ही जहन्नम में धकेलने से पहले उनको अज़ियत वहीं से शुरू हो जाएगी, उनको ज्यादा से ज्यादा तकलीफ जगह से उनको जहन्नम की तरफ धकेला जाएगा. बहुत तंग जगह से धकेला जाएगा. बहुत तंग जगह से धकेला जाएगा. जाने का रास्ता है नहीं, धकेल धकेल के मार मार के उनको अंदर डाला जा रहा है. जी जी जी, जी. बहुत शुक्रिया. जजाकल्लाह. अस्सलाम वालेकुम. जी अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. मैं मोहम्मद फिरोज अली जमराती साहब. जी जी आप बता दीजिए कि मुकर्रनीन. जी जी का मतलब मुकर्रनीन. मुकर्रनीन का मतलब क्या है? मुकर्रनीन तो ये जो है कि उनके हाथ पांव बंधे हुए होंगे और वो शैतानों के साथ जकड़े जाएंगे और शैतान भी जकड़े जाएंगे और ये भी बहुत शुक्रिया फिरोज साहब. ओके अल्लाह हाफिज. अल्लाह हाफिज. जी अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. जी अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. जी अब दो कॉल्स हैं ना इकट्ठी हो गई. जी एक प्लीज बंद जो सेकंड है. जी अपना नाम बताइए. नूरुल्लाह शेख निसार अहमद. जी आप बता दीजिए. जी कैसे? जी कैसे? जी आप बताइए कि किस देश को कैंगरू के देश के नाम से याद किया जाता है, को जाना जाता है? किसको किस मुल्क को? कौन सा मुल्क है जिसको कहते हैं ये कैंगरू का मुल्क? कैंगरू का मुल्क है कैंगरू. कैंगरू न्यूजीलैंड. कैंगरू सबसे ज्यादा कहाँ होते हैं पता?
ऑस्ट्रेलिया में, सॉरी न्यूजीलैंड का पड़ोसी मुल्क है। ठीक है, चलिए बहुत शुक्रिया आपका, ओके अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम, ये इनका जवाब नहीं आया, आगे ठीक हो गया, आगे था जी। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम जी, मेरा नाम है रहमान शाहजल। रहमान शाहजल, शाहजल जी, आप बता दीजिए कि मौत को पुकारने के हवाले से क्या हदीस बयान की गई है। जी, मौत का पुकारने से यह हदीस बयान किया गया है, जो जिसका जान, जो कोई नाफरमानी अंधा का जान लेने का टाइम है वो बहुत बुरी तरफ से नहीं, ये जो जहन्नम में डाले जाने वाले लोग हैं ना, उनके बारे में अल्लाह के रसूल ने एक बताई बात कि सबसे पहले फलां को पकड़ के जकड़ के जहन्नम की तरफ ले जाया जाएगा और वो कहेगा कि काश मौत आ जाए। वो कौन है? शैतान का साथ बांध के जहन्नम में डालेगा, तो वो लोग शैतान का साथ। किसके साथ भाई? किसके साथ? शैतान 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 इब्लीस है, इब्लीस को सबसे पहले जकड़ा जाएगा, जकड़ के उसको जहन्नम की तरफ ले जाया जाएगा और इब्लीस के पीछे उसके चेले चांटे होंगे और उसके पीछे उसकी पैरवी करने वाले सारे लोग और सब यही पुकार रहे होंगे कि काश मौत आ जाए और अल्लाह ने बता दिया कि मौत नहीं आएगी, चाहे जो हजारों मौतें मांग लो। बहुत शुक्रिया आपका रहमान भाई, ओके अल्लाह हाफिज। वालेकुम अस्सलाम जी, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकात। आपका नाम? जी मेरा नाम आजाद अंसारी, रिवाज महमूद अंसारी जी। आप बता दीजिए जहन्नम के बाद जन्नत का जिक्र करते हुए क्या फरमाया गया है? जहन्नम के बाद जन्नत का जिक्र करते हुए अल्लाह ताला ने क्या फरमाया है? जी वो जन्नती हैं जो नर्म चाल चलते हैं। नहीं नहीं, वो तो सिफात है ना इबादुर रहमान की। ये अल्लाह ताला ने पहले जहन्नम का जिक्र किया ना कि इस तरह उनको जकड़ा जाएगा, ये होगा, उसके बाद फिर जन्नत का जिक्र फरमाते हुए एक खास बात बताई गई है, वो बात क्या है? किस किस वजह से उनको जन्नत में, कुछ लोगों को जन्नत में जगह मिलेगी, किस बिना पर, क्यों उनको जन्नत के हकदार करार पाएंगे वो? कहाँ चले गए भाई आजाद भाई? याद नहीं भाई, आप जरा थोड़ा सोच लें कि जन्नत में कौन लोग जाएंगे, शैतान जाएंगे या कोई मुसलमान नेक लोग जाएंगे? नेक लोग जाएंगे, अहले। तो बस यही कहा गया कि तुम्हारे आमाल, तुम्हारे काम तुम्हें जन्नत में लेके जाएंगे। जी जन्नत में जब जन्नत का जिक्र फरमाया है इतनी सख्त सजाओं के बाद, तो जन्नत का जिक्र करते हुए ये बात वाजे कर दी है कि जन्नत मुत्तकियों को दी जाएगी, सिर्फ मुसलमानों को नहीं, मुत्तकियों को, और उनके उन कामों के नतीजे में जो वो कर दुनिया में करके जाएंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका, ओके जी, ओके अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू जी। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह, अपना नाम बता दीजिए। मोहम्मद इनाम अल हक, मोहम्मद उस्मान जी। आप बताइए कि कौन सा दिन फरिश्तों को देखने का दिन होगा? फरिश्तों को उस दिन देखेंगे जब इंसान को मौत आती है, तो मौत से पहले ही उसको फरिश्ते नजर आने लग जाते हैं। अगर वो नेक मौत के फरिश्ते जी, वही मौत के आसार जब आएंगे, हाँ, तो उससे पहले ही फरिश्ते दिखाई देने लगने लगे। बहुत शुक्रिया नाम भाई, जज़ाकअल्लाह खैर, ओके अल्लाह हाफिज, अपना ख्याल रखिए जी। प्रोग्राम रमजान क्विज जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम, आपका नाम? नईम परवेज चौहान बोल रहा हूँ जी। नईम साहब, आप बता दीजिए कि जालिम इंसान उस दिन अपने हाथों को चबाकर क्या कहेगा?
कि काश मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया होता। अफसोस है कि मैं जी बारकल्लाह फीकुम जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, ओके जी, अल्लाह हाफिज, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, जुबैर अंसारी बिन जफार मियां जी, आप बता दीजिए कि इनकार कर देने वाला क्यामत के दिन अपने बुरे दोस्त को याद करके क्या कहेगा? जी, इनकार कर देने वाला शख्स क्यामत के दिन अपने बुरे दोस्त को याद करके क्या कहेगा? जो लोग इनकार करते हैं वो जो लोग दुनिया में बुरे दोस्त को, वो ये ख्वाहिश करेगा कि काश मैं अच्छे लोगों को दोस्त बनाया होता, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अच्छा बर्ताव किया होता। जवाब नहीं, इस तरह नहीं बात बनेगी, अगली कॉल ले लें। बहुत ओके, अल्लाह हाफिज़, तुक्का लगा रहे हैं और तुक्का भी, अल्लाह हाफिज़, फिर मान लो भाई ऐसा ना करें जी। अस्सलाम वालेकुम, लिसनर्स आप सुन रहे हैं प्रोग्राम रमजान क्विज, अस्सलाम वालेकुम, लाइन कट ऑफ, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह, अपना नाम बता दीजिए। नाम बता दें, कौसर अली मोहम्मद, कौसर अली मोहम्मद जी, आप बताइए कि कौसर अली नौमान, अली नौमान जी जी, आप बता दीजिए कि इनकार करने वाला शख्स क्यामत के दिन अपने बुरे दोस्त को याद करके क्या कहेगा? वो कहेंगे कि काश अगर मैं उसको अपना दोस्त ना बनाया होता। जी ठीक है, बहुत फना जो आदमी था ना, काश मैंने उसको दोस्त ना बनाया होता, उसने मुझे गुमराह किया। जी बहुत शुक्रिया आपका भाई, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम, हेलो, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह, आपका नाम? शम्सुद्दोहा मोहम्मद लुकमान जी, आप बता दीजिए कि सबका हर कौम को किस मिसाल से समझाया गया है? जी, जो भी कौमें आई हैं, हर कौम को उनसे पहले कौम की याद दिलाया और उनको डराया गया, उनको तंबीह की गई जी, ताकि वो नसीहत हासिल करें, और इसी तरह मुसलमानों को भी हमारे पहले कौमों के बारे में बताया गया। बहुत शुक्रिया भाई, ओके, अपना ख्याल रखिए, ओके, अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम, हेलो, वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू, मेरा नाम उबैद मियां बिन सदीक मियां जी, आप बता दीजिए कि अल्लाह ताला ने पिछली कौमों में करून यानी सदियों का जिक्र क्यों किया है? करून वो मतलब सदियों का, सदियों का जी जी, वो तंबी के लिए, जैसे हम लोग कहते हैं तंबी के लिए। नहीं नहीं, तंबी की बात नहीं है, इसमें एक नुक्ता है जो उसकी वजाहत की गई थी, सदियों में क्या होता है, क्या, सदियों क्या, में... क्या, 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 तुम, क्या तुमने वो शख्स को नहीं देखा? नहीं भाई, शख्स को छोड़े, कुरून का जब अल्लाह ताला जिक्र फरमा रहा है, कौमों का जिक्र करते हुए, तो उसमें उन कौमों का जिक्र नहीं किया जा रहा जो उन सदियों में गुजरी हैं, बस इतना कह दिया कि सदियां गुजर गई और कई कौमें गुजर गईं, उनके नाम नहीं बताए गए, उनके अंजाम नहीं बताए गए, जिस तरह के आद और समूद और दूसरी कौमों को बताए गए। तो इसका मतलब यह है कि बहुत सारी कौमें ऐसी भी हैं जो आई, तबाह हो गई, बर्बाद हो गई अल्लाह के रसूल की बात ना मानने के नतीजे में, लेकिन उनके बारे में उनके नाम लेके नहीं बताया गया कि वो कौन सी कौमें हैं। जी सर, हर एक कौमें नबी को भेजा था समझाने के लिए, उसे हम लोग को बोलते हैं तंबीह हासिल करने के लिए, इबरत हासिल करने के लिए। जी सर जी, बहुत शुक्रिया आपका, अल्लाह, वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम, जी वालेकुम अस्सलाम, अपना नाम बता दीजिए। रुखसाना ज़हीरुद्दीन, ज़हीरुद्दीन जी, रुखसाना जी, आप बता दीजिए ख्वाहिशात नफ्स को खुदा मान लेने का मतलब क्या है? नफ्स की जो ख्वाहिशात हैं उन्हें खुदा मान लेने का क्या मतलब है? नफ्स के आगे झुकना, जो माने जाए, जो जी माने जाएगी,
जी क्या जो जी मन में आए वो करेगा। हाँ जो मन में आ रहा है वो कर रहे हैं, वही करना चाहते हैं। मन चाहता है चोरी कर लो, मन चाहता है इसको लूट लो, मन चाहता है खुद कुछ ना करो, दूसरों की मेहनत को उसके ऊपर कब्जा कर लो, ये सारा उस नफ्स को क्या बना देना है? खुदा। इला। अच्छा इला बना देना है, खुदा बना देना है। जी बहुत शुक्रिया रुखसाना जी आपका। ओके अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। जी अपना नाम बताइए। अहसन जावेद, मोहम्मद अख्तर। जी आप बता दीजिए कौन से? अहसन जावेद। क्या नाम है? अहसन जावेद मोहम्मद अख्तर। अहसन जावेद मोहम्मद अख्तर साहब जी आप बता दीजिए, सूरह फुरकान में रहमान के बंदों की सिफत नरम चाल की वजाहत फरमा दीजिए। नरम चाल से क्या मुराद है? बंदों की एक जो सिफत बताई गई है उसमें अल्लाह के नेक बंदों की जी नरम चाल, उसका मतलब क्या है? यानी अल्लाह के काम जो है उनको पूरा करना है। नरम चाल, चाल तो चलना होता है, चलने वाली बात हो रही भाई, नरम चाल से क्या मुराद है? अल्लाह के नेक बंदे कैसी चाल चलते हैं? अल्लाह के नेक बंदे अच्छे काम करते हैं और अल्लाह को फरमान मानते हैं। बहुत शुक्रिया भाई, नहीं नहीं बात बनेगी। अल्लाह हाफिज। अगली कॉल ले लें जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हेलो भाई। हेलो जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आपका नाम? जी और शेख जी आप बता दीजिए, सूरह फुरकान में रहमान के बंदों की सिफत नरम चाल, उसकी वजाहत फरमा दीजिए। जी वो इस तरह बंदे होते हैं कि वो नरम चाल चलते हैं, सकीनत होती है और गुरूर नहीं होता उनमें। खूब जी। और वो नरमी से चलते हैं पूरा इंशाल्लाह। सही ठीक है। न तसन्न होती है, न बनावट होती है और न गुरूर और तकबर होता है, दरमियानी चाल चलते हैं। ठीक है जी। बहुत शुक्रिया आपका हसन भाई, उम्मीद है आपने सुन लिया होगा जवाब। अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। बोलिए जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? जी मेरा जी नजमा रफीक। जी नजमा जी आप बता दीजिए, नमाज के लिए मस्जिद जाते हुए चाल के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या हुक्म दिया है? जी उन्होंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जब तुम नमाज के लिए मस्जिद की तरफ जाओ तो दौड़ के नहीं जाओ। जी इससे मना फरमाया है। आगे कुछ आराम से जितनी आराम से सकीनत के साथ चलो, सकीनत से चलो, जितनी आराम से चलोगे तो अच्छा, जितनी नमाज मिलेगी वो पढ़ लेना, बाकी मुकम्मल कर लेना। जी नजमा बहुत शुक्रिया आपका। ओके अल्लाह हाफिज। लिसनर्स प्रोग्राम रमजान क्विज। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हेलो क्यों क्या हुआ? अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? जी मेरा नाम अली अख्तर अंसारी है। जी अली अख्तर अंसारी साहब आप बताइए, रहमान के बंदों की रातें कैसे गुजरती हैं? वो उनकी रातें गुजरती हैं, नमाज पढ़ते हैं, कयाम करते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं जी, अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, कुरान पढ़ते हैं। वालेकुम अस्सलाम। प्रोग्राम रमजान को FM 107 से पेश किया जा रहा है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह बरकात। जी आपका नाम? नसीम अख्तर। जी आप आज की दुआ बता दीजिए। नसीम अख्तर जी। जी अब्बा जी का नाम? सज्जाद मियां। आज की क्या करें? बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम।
हेलो हेलो वालेकुम अस्सलाम जी, आपका नाम? हफ्सा नईम। हफ्सा जी, कैसे सवाल करें? जी जी, कैसे सवाल करें आप बता दीजिए कि क्या पूछूं आपसे जो बलबोता किसे कहते हैं? बलबूता किसको कहते हैं? बलबूता उर्दू का लफ्ज़ है। बलबूता उर्दू का लफ्ज़ है जी जी। वो बलबूता मतलब किसी के बिहाग पर, जब जैसे बोलते हैं कि इसकी जगह तो बलबूता, किस बलबूते पर जी तुम ये काम कर रहे हो, उस बलबूते का क्या मतलब होता है? इसके बिहाफ पर नहीं, नहीं किसी और के बिहाफ पर नहीं, खुद ही करना होता है। किस हिम्मत, किस ताकत और उसके बाद आप उसको कहें कि हाँ ताकत के बलबूते पर, ताकत के बिहाफ पर, वो है कि ये ताकत है वो मुझसे काम ले, इस दूर से कोड़ी पकड़ कैसे ले आए, तो आपका जवाब सही मानते हैं। जी मैम, बिहाफ तो सही हो सकता है, जैसे तो इसका असल मतलब होता है हिम्मत, ताकत। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। ओके, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आप बता दीजिए कि मौत को पुकारने के हवाले से क्या हदीस बयान की गई है? नाम क्या है? और नाम बता दीजिए। मोहम्मद रिजवान अनवर। मोहम्मद रिजवान साहब जी, आप बता दीजिए कि मौत को पुकारने के हवाले से क्या हदीस बयान की गई है? मौत के हवाले से जब मौत आएगी तो हदीस में ये आया कि क्या बोलते हैं कि लोग कहेंगे कि काश जो अच्छे लोग होंगे तो उनकी खुशखबरी मिलेगी, जो बद लोग होंगे। नहीं, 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 आप नहीं, कहीं आप दूर चले गए। अब आखिरी कॉल ले लें। आखिरी कॉल। अस्सलाम वालेकुम। ये सरप्राइज कॉल कह ले। हेलो हेलो जी, सरप्राइज कॉल। वालेकुम सलाम, अपना नाम बता दें। जी अब्दुल लतीफ बाबू अली। अब्दुल क्या? लतीफ। अब्दुल लतीफ बाबू अली। बाबू अली। अब्दुल लतीफ बाबू अली साहब, मैं आपके सामने एक सवाल रखता हूँ, आप वही सवाल फिर मुझसे पूछिएगा। याद से कतर अल खैरिया यानी कतर चैरिटी, कतर में 111 मिलियन रियाल के मुख्तलिफ मंसूबों पर काम कर रही है, कितने लोगों को उससे फायदा पहुंचेगा या उनसे उन मंसूबों से फायदा पहुंचेगा? 111 मिलियन तो सवाल ये, आप यही सवाल मुझसे पूछ लीजिए ना भाई। 111 मिलियन मतलब लोग काम कर रहे हैं तो बहुत ज्यादा मतलब लोगों को फायदा पहुंचेगा। आपसे ये अर्ज किया गया है कि जो सवाल मैंने आपसे पूछा है ना, वही सवाल मुझसे पूछे आप। जी जी, आपको याद है सवाल? थोड़ी सी हेल्प कर दूं इधर, लोगों को फायदा पहुंचेगा। जी 111 मिलियन जो कतरी रियाल हैं वो खर्च किए जा रहे हैं, तो कितने लोगों को इससे फायदा पहुंचेगा? मैंने आपकी हेल्प की है, अब आप सवाल दोबारा पूछिए सर से। जी आप ही बता दीजिए सर। कतर खैरिया, कतर के अंदर मुख्तलिफ मंसूबों पर 111 मिलियन रियाल खर्च कर रही है और उन मंसूबों से यहाँ के 6 लाख अफराद को फायदा पहुंचेगा। और अब्दुल लतीफ साहब, आपका जवाब सही शुमार कर लेते हैं, गो आपने हमसे सवाल पूछा नहीं। ये जो कॉल होती है ना आखिरी कॉल, इसमें हम ये कहते हैं कि सवाल खुद हम इसे आप पूछ लें, क्योंकि हमें पता है कि इसका जवाब 26 में से कोई 2 नंबर बता दें। 26 और 5। आप खुद जो हैं कहाँ, किस नंबर पे? अब्दुल लतीफ आप 15 नंबर पे हैं। 26 नंबर पे जो साहब है उनका जवाब गलत है, तो उससे पहले वाले नंबर पे जाएंगे तो वो है नईम परवेज चौहान। नईम परवेज चौहान साहब, आज का पहला नाम आपने हासिल किया। और 5 नंबर पे हैं गौस बादशाह शेख। गौस बादशाह शेख साहब, आज का दूसरा इनाम आपने हासिल किया 500 रियाल का। और इस तरह आज का प्रोग्राम खत्म हुआ।
اپنے آئی ڈی کارڈ کی کاپی اور موبائل نمبر ہمیں ای میل کے ذریعے ارسال فرمائیے گا. ای میل کا ایڈریس ہے رمضان کوئیت ایٹ اردو ریڈیو ڈاٹ کیو اے. اگلی ملاقات یعنی کل تک کے لیے ڈاکٹر فوزیہ شفیق اور سیف الرحمان کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.